जेट पम्प में से सर्विसिंग कराने टाइम थोड़ा सा आपको सावधान और केयरफुल रह करके ही काम करना होगा, जिससे आपका कस्टमर का कोई भी एसी में नुकसान ना हो। किस तरह से सर्विसिंग करना और क्या ध्यान में रखना वो ज़रूरी चीज़ें ये है आपका कि यहाँ पर आप नॉर्मली देख सकते हैं कंडेंसर यहाँ पर वाश हो रहा है, लेकिन आपको जेट पम्प प्रेशर को बहुत ज़्यादा सामने से रख करके आपको इसको वाश नहीं करना है, जिससे क्या होगा, आपका जो थीन रहता है जो आपका कंडेंसर का वो चपटा हो जाएगा। तो जब भी आप क्लीनिंग करोगे आपको ध्यान में ये रखना है आपको कि बहुत ज़्यादा सटा करके आपको प्रेशर नहीं मारना होगा, नहीं तो वो चपटा हो जाएगा थिन, ठीक है, जिससे आपका हवा एब्जॉर्ब करने में